हाँ इधर से भी ठीक करो, नीचे से झूला भी ठीक कर दो, बैठ के अंदर आराम से। स्टेपलर कहाँ गया, उससे भी कर देते हैं। वो तो अभी आप क्या कर रहे हैं? 5 किलो हो गए। 5 किलो आ गए। 5 किलो आ गए। हाँ। और सब्जी वाले से क्या क्या लेना है अपने को? देखो कितने महंगे से नहीं अच्छे मंगाया है। आपने ठीक कर दिया झूला? हाँ, झूला ठीक किया? 5 किलो झूला ठीक कर दिया? हाँ। अच्छा, इससे ज्यादा झूला ठीक नहीं होगा। अच्छा, इससे ज्यादा ठीक नहीं होगा। कितने पैसे हुए इसके? 5 किलो। ला, ठीक करके पैसे भी देते हैं। 5 किलो लो। आप कहाँ जा रहे हैं? आप हाँ? कहाँ जा रहे हैं आप? मैं हाँ, किसी की दुकान जा रहा हूँ। कौन सी दुकान? किसी दुकान जा रहा हूँ। किसकी दुकान? किसी की दुकान। किसकी? वो है ना अंकल, तुम्हारे अंकल, वो वाली दुकान। मेरे अंकल वाली दुकान? मेरे अंकल की कौन सी दुकान है भाई? वो वाली होते हैं ना, वॉलियर। हाँ, वो वाली दुकान। कौन सी? वो वाली होते हैं ना, वो वाली दुकान। जो सिर पे लग जाएगी, बहुत जोर से लग जाएगी। अच्छा, लेकिन इसके अंदर ले जाके- चलो फिर मिलते हैं अपन। बाय बाय।